once again? Sir, STA, sir. STA. Yes, sir. In the first class, I told to you that you know the accumulator is a special kind of register. Accumulator is a special kind of register. So what are the features of accumulator? Whenever you want to add anything, you always add from the with the accumulator. The result will be stored into the accumulator. Similarly, if any memory location's content, if you want to if you want to transfer from memory to register or register to memory, it always will be coming into the accumulator. Like STA, if there is a instructions like STA 8500H, then what will be happen? Say after STA 8500H, say accumulator is. Shonak, are you there? Shonak, I think is not there. STA 8500H. So the so first the accumulator STA 8500H. What will be happen? Before the instructions, say accumulator is 12. 8500H. Say 34. This is the before the instruction. मतलब instruction से पहले ये data था मान के चलो. पकड़ रहा है ऐसा कोई फिक्स नहीं है. एक्यूमुलेटर में मान के चलो 12 है पकड़ रहा है एंड 8500H में 34 है ये हम पकड़ रहे हैं राइट. इट्स क्लियर टू ऑल? यस सर. यस सर. बेसिकली 8500H एंड इट्स 34. सो व्हाट विल बी द हैपन यू नो 8500H and 34, the content of accumulator will be copied into the particular memory location. Copy, not cut paste. This is a copy paste. So after the instructions, accumulator will be 34 and 8500H also 34. So basically, the content of accumulator will be copied into the accumulator. Sorry. This is 12 and this is also 12. Means this data will be copied into the memory locations. Okay? Okay, sir. And what are the reverse? Means this 34 will be copied into the accumulator. That is the? LDA. LDA. Is it clear? Yes, sir. Yes, sir. Next, will we discuss about the add instructions. Today we are discuss about the add instructions. What are the functions of add? Say I return add B. What will be happen? Add B is nothing but a is equal to a plus b. This A is always common. You cannot change. You can change this one. This is your variable. Say I want to add the content of accumulator with the content of E register. What will be the instructions? A equal to add A plus E. Add E. E. So it will be nothing but A is equal to A plus E. It's clear to all? Yes, sir. Any queries? If you have, you can ask. Is it clear? Yes, sir. Yes, sir. Add matlab kaise hota hai, sir? Maan ke chalo, before the instructions, accumulator is 45 and E register is 56. Accumulator is 45, E is 56. After the instructions, what will be the content of accumulator? E will be always unchanged. That is 56. What will be the accumulator? Kya hoga? Is it okay? What is it? 45.
45 एंड 56 ऐड करके एक्युमुलेटर में बैठ जाए कितना होगा 101. एनीथिंग एल्स? हंड्रेड वन ही होगा ना दूसरा कुछ होगा? हंड्रेड वन ही होगा सर. अरे तुम तो बोल रहे हो, दूसरा किसी को बोलने दो, सबको यही एडिशन नहीं पता है तो कैसे चलेगा? कितना होगा? हंड्रेड वन होगा सर. हंड्रेड वन 45 एंड 56 है तो बहुत इजी था एडिशन. कितना होगा? 101. काउ मतलब क्या होता है? वो तो सबको पता है. सबको पता है. वो तो 101 नहीं होगा. मैंने पहला दिन बोला था ऑल द एडिशंस ऑल द डेटा आर नथिंग बट ट्रीटेड एज अ हेक्साडेसिमल नंबर. नॉट नेवर द नंबर इज अ डेसिमल. ऑल आर इन अ हेक्साडेसिमल. सो 5 + 6 इज नथिंग बट ए कितना होता है? 5 + 6 11 मतलब B. 5 + 4 कितना होता है? 9. 9B will be the answer. Yes, sir. Is it clear? Yes, sir. Yes, sir. So, all are hexadecimal. There is a no concept of decimal. भूल जाओ डेसिमल है माइक्रोप्रोसेसर में आने के बाद. इसीलिए मैंने हेक्साडेसिमल के एडिशन सिखाया, इसीलिए मैंने हेडिसल का हेक्साडेसिमल का सबट्रैक्शन सिखाया, इसीलिए मैंने हेक्स टू बाइनरी एंड बाइनरी टू हेक्स सिखाया पहला में शुरुआत में. फॉर दैट पर्टिकुलर रीजंस ओनली. कभी भी इधर हेक्स डेसिमल के बारे में सोचो ही मत. ऑल आर रिलेटेड एज अ हेक्साडेसिमल नंबर. ओके Yes, sir. So, is it clear to everyone? Yes, sir. This ADDIE is clear to everyone? Yes, sir. So, can I proceed for the next? Yes, sir. Yes, sir. So, yes. Now, I want to add. Acha. Write and questions. अगर question नहीं लिखने से तुम लोगों को पता नहीं चलेगा. Write an assemble language program, which is add two number. Three E and two C. Store the result in L register. I'll repeat once again. Write an assemble language program which is add 3E and kya bola 2C. Yes, sir. 3E and 2C store the result in L register. Is it clear?
Clear to all? Yes, sir. Yes, sir. Very good. तो अभी सर इसको क्या करना है बोलो. हमको बोला क्या है, पहले हम इधर लिखते हैं थ्री एंड टू सी, इसको ऐड करना है. ऐड करके रिजल्ट को किस में रखना है, एल रजिस्टर में. यही तो बोला है. इज इट क्लियर? यस सर. कैसे करेंगे सर? पहले बोलो ऐड करने के लिए क्या इंस्ट्रक्शंस है. प्रोग्राम छोटा छोटा करके समझो, पार्ट बाय पार्ट समझो. इसके लिए तो देखो, ये जो प्रोग्रामिंग लिख रहे हैं असेंबल लैंग्वेज प्रोग्राम, असेंबल लैंग्वेज प्रोग्राम इज द मदर लैंग्वेज ऑफ ऑल. असेंबल लैंग्वेज प्रोग्राम इज द मदर लैंग्वेज ऑफ ऑल. असेंबल लैंग्वेज तुम बोलोगे कोई भी टीसीएस के पास, किसी के पास, वो लोग भी एक्सेप्ट करेंगे. असेंबल लैंग्वेज अनदर इज अ वेरी गुड लैंग्वेज. इट इज द ओल्डेस्ट लैंग्वेज बट स्टिल इट इज यूज्ड. इसके बेसमेंट नहीं रहेगा, तुम चाहो कुछ भी बनाओ, सी फी कुछ भी, इसका बेसमेंट चाहिए ही चाहिए. तो बोलो पहले ऐड करने के लिए क्या इंस्ट्रक्शंस है. बोलो अभी तो बोला ऐड इंस्ट्रक्शन क्या है. ऐड के लिए कोई इंस्ट्रक्शंस नहीं बताया. सर पहले टी को एक्यूमुलेटर में स्टोर करेंगे. ना ना पहले बोलो ना ऐड करने के लिए इंस्ट्रक्शंस क्या है. मैं तो सिंपल क्वेश्चंस किया. तो ऐड का ही है. ऐड का इंस्ट्रक्शंस बोलो, जो लिखा है अभी बोलो, वो बोलो ना. ऐड बी बोला और ऐड क्या बोला, ई बोला. यस सर. तो ऐड बी बोलो. ऐड बी मतलब क्या है, पहले ऐसे करके सोचो. ऐड बी मतलब क्या है. ए इज इक्वल टू ए प्लस बी. ए प्लस बी. ए इज इक्वल टू ए प्लस बी. तो एडिशन करने का टाइम देखो, ए के साथ बी का ऐड हो रहा है. तो ये जो दो डेटा है, इसको पहले एक्यूमुलेटर में स्टोर करना है, इसको पहले बी में स्टोर करना है, तब जाकर तुम ऐड कर सकते हो. राइट? यस सर. इट्स क्लियर? यस सर. एक को तुमको एक्यूमुलेटर में स्टोर करना है, दूसरे को तुमको बी में स्टोर करना है, तब जाकर तुम ऐड कर सकते हो. यस और नो? यस सर. इट्स क्लियर? Is it clear or not? Yes. Yes. कोई डाउट है तो बोलो. ये छोड़ के कोई इंस्ट्रक्शंस नहीं है. बी के जगह में कोई भी दे सकते हो, तो उसके जगह में वो डेटा उसमें स्टोर करना पड़ेगा. तो मान के चलो एक्यूमुलेटर के अंदर थ्री ई कैसे स्टोर करेंगे. हाउ टू स्टोर थ्री ई इनटू द एक्यूमुलेटर. पहला इंस्ट्रक्शंस बोलो. Move B dot. No. Move B dot A. Not move B. Sir, so MVI A comma 3E. MVI A comma 3E. MOV B comma A. MVI. M A comma B comma. MVI B comma B comma 2CH. समझ में आया कि नहीं बोलो. इसके बाद एक्यूमुलेटर में थ्री स्टोर हो जाएगा, इसके बाद बी में टू सी स्टोर हो जाएगा. क्लियर? यस सर. यस सर. इट्स क्लियर टू ऑल? यस सर. यस सर. इसके बाद एक्यूमुलेटर में थ्री स्टोर होगा, इसके बाद बी में टू सी स्टोर होगा. क्लियर? यस सर.
अभी क्या करना है, एड बी, तो क्या होगा, ए इज इक्वल टू ए प्लस बी डी। सर इसके बाद क्या करना है, एमओवी। सर रिजल्ट किधर है, ए में है, राइट yes. किधर लेकर जाना है सर, एल में लेकर जाना है। तो वेरी सिंपल, मूव ए कॉमा एल, यस और नो? यस सर। एल कॉमा एल, मूव ए कॉमा एल नहीं होगा, एल कॉमा एल। एक्युमुलेटर का कंटेंट जाएगा एल में। इज इट क्लियर? यस यस। देखो एक छोटा प्रोग्राम मैंने किया है, अभी तुम लोगों को पैदल मतलब चलना सिखा रहा है और कुछ नहीं। प्रोग्राम आएगा बहुत सारा, अभी धीरे धीरे तुम लोग बिल्डअप करो। हम देखो कैसे सोचा, यही ऐसे तुम लोगों को सोचना पड़ेगा। पहले क्या सोचा, ऐड करने के लिए इंस्ट्रक्शंस क्या है, एकदम हार्ट ऑफ द प्रोजेक्ट, एट द हार्ट ऑफ द प्रोग्राम जो ऐड बी है। तब हमको पता चला एड बी मतलब ए इज इक्वल टू ए प्लस बी हो सकता है, एड बी मतलब बी इज इक्वल टू बी प्लस सी नहीं हो सकता है। तो दोनों डेटा को एक में एक्युमुलेटर, दूसरे को बी में स्टोर करना हमको कंपलसरी है, जरूरी है। ये छोड़कर दूसरा कोई उपाय नहीं है। इज इट क्लियर? यस। इसलिए मैंने ये दो इंस्ट्रक्शंस लिखे, दो डेटा को इंसर्ट किए, उसके बाद एड ए बी किए। एड बी मतलब ए इज इक्वल टू ए प्लस बी हो गया। अभी रिजल्ट किसके अंदर आ गया, एक्युमुलेटर के अंदर, मगर उसको लेकर जाना है एल में, तो मूव एल कॉमा ए किया, राइट। लास्ट ऑफ द लाइन इज एल एच एल टी। डियर 12, एच एल टी इज द एंड ऑफ द प्रोग्राम फॉर एवरी प्रोग्राम। एच एल टी हम लोग लिखेंगे एंड करने के लिए। क्लियर एवरीवन? Yes, sir. Yes, sir. So can I proceed? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Next. WALP. Short form में बोल रहे हैं। मतलब WALP मतलब क्या? पहला question और इस question से देखो। WLP मतलब क्या होगा? Write and assemble program. Assemble language program. उतना कोई नहीं लिखेंगे, अभी से हम लोग छोटा कर देंगे WALP. Write and assemble language program. Write and assemble language program, which is add two number. Which is add two number stored in 8500H. Sir. हाँ बोलो। Sir अभी repeat करिएगा code. WALP. WALP मतलब write and assemble language program. उसको हम short form में बोल रहे हैं WALP. मैं पहला में लिखा था इसलिए आज नहीं लिखा रहा। WALP मतलब write and assemble language program, which is sir, add to, हाँ बोलो। Can you repeat the question? हाँ वही बोल रहा है। तो write and assemble language program, उसको मैंने बोला WALP, write and assemble language program, which is add two number, write and assemble language program, which is add two number stored in 8500H and 8501H. 8500H and 8501H. 8500H and 8501H. Store the result in 8600H.
store the result in 86008. Store the result in 86008. Question is clear to everyone? एनी डाउट है क्वेश्चंस के अंदर तो बोलो क्या करना है. प्रॉब्लम स्टेटमेंट इज क्लियर टू ऑल? यस सर. हम एक एग्जांपल के साथ बोल रहे हैं. मान के चलो बिफोर द इंस्ट्रक्शंस 8500H में है 57 8501H में है 56, ओके, एंड 8600 में है मान के चलो XY, कुछ भी डेटा है. तो आफ्टर द इंस्ट्रक्शंस क्या होगा सर? एट फाइव जीरो जीरो H unchanged 57 8501 H unchanged 56 H 8600 H क्या होगा सर? अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस क्या होना चाहिए, क्या करना चाहिए बोलो. पहले 57 प्लस 56 होना चाहिए. हाँ, तो रिजल्ट क्या होगा 57 प्लस 56? देखो हमारा उमर हो रहा है, इतना हमको प्रेशर मत डालो, अभी तुम लोग करो, सब सिखा दिया मैंने. वेरी सिंपल, 57 एंड 56 ऐड करने में इतना टाइम थोड़ी लगता है. एडी सर. बोलो एडी. एडी सर. एडी 80 AD. 6 plus 7, 13. 13 मतलब D. 5 plus 5, 10. That is nothing but A. A means 10. So ADH. Isn't it? Yes, sir. Yes, sir. The code is ready, sir. Huh? Sir, code is LDA8500H. Then MOV B, A. Then LDA85001H. 85001H. Or 01H. 01H. 01. Then add B. Then STS8600H. Then HLT. Chalo. अभी कौन बोला? ओम प्रकाश बोला ना. राहुल कुमार सर. राहुल कुमार. राहुल कुमार अभी तुम ट्रॉफी रहो. अच्छा क्या करना है? ठीक है प्रोग्राम ठीक है. अभी क्या है, क्या करना है हमको? ये 8500 में जो भी कंटेंट है उसको हमको ऐड करना है 8501 के साथ. ऐड करने के लिए क्या इंस्ट्रक्शंस है? वही इंस्ट्रक्शंस, ऐड बी, ऐड सी, ऐड डी, ऐड ई, कुछ भी. तो पहले ऐड भी किया था, इस बार ऐड भी नहीं करेंगे. इस बार क्या करेंगे? ऐड सी. ऐड सी करेंगे. चलो तुम्हारा ही बात होता है, ऐड सी. तो मैंने मिडिल ऑफ द पेज, मिडिल ऑफ द पेज ऐड सी लिख दिया. ये हम करेंगे. इज इट क्लियर? अच्छा इस पेज में ना करके दूसरा पेज में था. एड सी लिख दिया मैंने. ओके यस सर. एड सी मतलब क्या? ए इज इक्वल टू ए प्लस सी. ए इज इक्वल टू ए प्लस सी. तो सर पहले ए में क्या लाना है? ए डेटा को लाना है, राइट? यस सर. 8500 का कंटेंट को लाना है, ए डेटा को लाना है. 8500 का कंटेंट कैसे लाएंगे? ना एल डी ए 8500H एक्यूमुलेटर में आ जाएगा.
ओके अभी मान के चलो हम सी का कंटेंट लाना चाहते हैं तो भी हम करेंगे एल डी ए 8501H तो क्या होगा प्रॉब्लम क्या होगा सर दोनों ही डाटा एक्युमुलेटर में ही आएगा मींस मतलब 8500 का कंटेंट दैट इज नथिंग बट ए 57 कमिंग इन द फर्स्ट इंस्ट्रक्शन 57 कमिंग इन द फर्स्ट इंस्ट्रक्शन whenever LDA 8501 is done then the 57 will be deleted completely 57 will be deleted completely and you know the content of accumulator should be 56H so ek to data hamara lost ho jayega na ek to data to hamara lost ho jayega yes or no yes sir tumhara घर में मिल्क है वाटर है जब तुम्हारा मिल्क को प्रिजर्व करना है तो क्या करते हो अलग बर्तन लेते हैं सर अलग बर्तन लेता है इधर अलग रजिस्टर है इधर अलग रजिस्टर है उसमें स्टोर करके फिर जो बर्तन खाली होगा उसमें पानी डालो मतलब इधर मूव सी कॉमा ए करने से क्या होगा जो अलग बर्तन में लेना था एक्युमुलेटर का कंटेंट वो सी में ले लिया सी में क्यों लिया बी में क्यों नहीं लिया क्योंकि सर इधर आपने एड सी लिखा इधर बी लिखते तो इधर बी करना पड़ता था इधर ई लिखते तो इधर भी ई करना पड़ता था इज इट क्लियर क्लियर टू ऑल It's clear, everyone? Sir, one more time. Yeah. Sir, LDA 8500H. What will be happen LDA 8500H? 8500H पे मैंने क्या बोला? एक डेटा था. क्या डेटा था? That is 56. So 56 will be coming into the accumulator. Accumulator में आ जाएगा. Accumulator के अंदर आ जाएगा 56. Is it clear? Yes, sir. Next, move A line करेंगे तो फिर accumulator में क्या आ जाएगा 56 ना 57 होगा शायद ये 57 था तो ये 57 को डिलीट करके 56 फिर से आ जाएगा Yes, sir. I'm repeat once again. Accumulator के अंदर 57 रहेगा जब LDA 8501 करेंगे तो वो 57 को डिलीट करके 56 आ जाएगा मतलब 8501 का कंटेंट आ जाएगा तो पुराना जो कंटेंट था वो डिलीट हो जाएगा तो अभी उस वो तो आपको डिलीट नहीं करना चाहिए था ना क्योंकि उसके साथ भी ऐड करना है तो उसको हमको बचा के रखना चाहिए था बचा के रखना चाहिए था एक पॉट था उसके अंदर मिल्क था अभी उसमें पानी डालना चाहते हो तो मिल्क और पानी तो मिल जाएगा तो तुमको मिल्क तो मिलेगा नहीं तो तुमको क्या करना पड़ेगा दूसरा एक बर्तन में मिल्क जो था उसको रख के फिर पानी उस बर्तन में रख सकते हो तो इसीलिए मैंने क्या किया टू सेव द कंटेंट ऑफ 8500H हम क्या किया मूव सी कॉमा ए मतलब ए का कंटेंट सी में चला जाएगा मतलब 8500 का कंटेंट जो इस इंस्ट्रक्शन से एक्युमुलेटर में आए थे वो चला जाएगा सी में तो सी में अभी हो जाएगा 57 सी में हो जाएगा 57 अभी LDA 8501 करने से एक्युमुलेटर को डिलीट होने से कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि मैंने 8500 का कंटेंट सी में पहले से ही रख दिया yes, सी में पहले से भी रख दिया तो और कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए इज इट क्लियर यस सर क्लियर टू ऑल यस यस तो बेसिकली add c मतलब a is equal to a plus c okay yes clear yes sir तो अभी result किसके अंदर है c के अंदर result a के अंदर है सर a के अंदर है सर
ए इज इक्वल टू ना, तले ए के अंदर है yes. तो लेकर जाना है किधर 8600, तो वेरी सिंपल एस टी ए 8600 एच एंड लास्ट इज एच एल टी. Clear? Clear to all? Yes, sir. Yes, sir. अच्छा पूरा पहले हम लोग फर्स्ट हाफ में हम लोग थोड़ा कुछ इंस्ट्रक्शंस के बारे में पढ़े हैं. हम बहुत सारा इंस्ट्रक्शन सोनाक्षर को बोला है, सोनाक्षर दे देगा. सो नाउ विल बी शिफ्टेड टू यू नो shifted to our main theoretical part. Main theoretical part. Again, we will be discuss the program another classes. So today I will be discuss the theoretical part again. So पिछला दिन कितना देर तक बताया था? Address bus, data bus तो हो गया था. Yes, sir. उसके बाद क्या बताया था? और कुछ बताया था? सर उसके बाद बताया नहीं था, यानी कंट्रोल एंड स्टेटस सिग्नल स्टार्ट करना था. कंट्रोल एंड स्टेटस सिग्नल स्टार्ट होगा, राइट? यस सर. चलो देखते हैं कंट्रोल एंड स्टेटस सिग्नल क्या है. एली फुल फॉर्म एड्रेस लैच इनेबल. एड्रेस लैच इनेबल मैंने पिछला दिन भी बताया था. क्या फंक्शंस? व्हेनेवर दिस सिग्नल इज हाई, व्हेनेवर दिस सिग्नल इज हाई, देन एडी जीरो टू ए this is just like the interrupt. I will be discuss today the interrupt. What is the interrupt? So ALE signal, whenever ALE signal is high, whenever ALE signal is high, then it means that it is a nothing but a address latch enable. It's address latch enable. So what are the functions of ALE? Whenever this signal is high, whenever this signal is high, 80 to 87 will be act as a address bus. Whenever this signal is high, then 80 to 87 act as a address bus. Rest of the time, maybe act as a data bus. Is it clear? Yes, sir. So, actually, क्या function कर रहा है बोलो? So control कर रहा है कि किस समय 87 AD0 to AD7 address bus के जैसा काम करेगा या फिर data bus के जैसा? कब address bus जैसे काम करेगा? जब high रहेगा तो address bus के हिसाब से काम करेगा. ALE signal high होने से AD0 to AD7 काम करता है as a address bus. एक कौन answer दे रहा था? दीपक ना? कौन? राहुल. क्या राहुल? यस सर. राहुल तुम्हारा घर किधर है? धनबाद सर. धनबाद. राहुल तुम्हारा उधर कोयला बहुत अच्छा मिल रहा है ना? हाँ सर, इधर तो कोयला ही मिलता है. कोयला ही मिलता है, वेरी गुड. राहुल तुम्हारा उधर मिल्क भी मिलता है? हाँ सर, वो तो हर जगह मिलता है. हर जगह मिलता है, मगर हमारा इधर उतना अच्छा मिलता नहीं है. तुम्हारा घर से ना एक पाइप हमने लगाया, एक पाइप लगाया, ठीक है. पाइप लगाने के बाद एक पाइप लगाया, पाइप लगा उसके अंदर कभी कभी कोल भी भेजते हो, कभी कभी मिल्क भी भेजते हो. कभी कभी कोल भी भेजते हो, कभी कभी मिल्क भी भेजते हो. कोल कब भेजोगे? मान के चलो मैंने बोला जब हमारा तो जरूरी जरूरी है, मगर मैंने जब हाथ रेस करेंगे, लेफ्ट हैंड रेस करेंगे तो तुम कोयला भेजना. तो लेफ्ट हैंड रेस मतलब कोयला भेज दिया. जब लेफ्ट हैंड रेस नहीं था तब मतलब तुम मिल्क भी भेज सकते हो, नहीं भी भेज सकते.
मगर रेड हैंड रेस किया मतलब यू शुड बी सेंड द कोयला लाइक दैट. व्हेनेवर ALE सिग्नल इज हाई, व्हेनेवर ALE सिग्नल इज हाई, हाई मतलब 5 वोल्ट, देन AD02 AD7 act as a A02S7 मतलब एड्रेस बस, मतलब एड्रेस बस लो होने से डेटा बस के हिसाब से काम कर भी सकता है नहीं भी कर सकता है. मैंने जब टाइमिंग डायग्राम पढ़ाएंगे तब तुमको हम बताएंगे. इट्स क्लियर? यस सर. यस सर. Can I proceed for the next? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. IPL कौन-कौन देखते हो? हम देखते हैं सर. हाँ? हम भी देखते हैं सर. सब देखते हो. वाह वाह वाह. हमारा टाइम नहीं चालू हो रहा सर. हाँ? 4 बजे मैच. अभी है सर. मैच है सर 3:30 बजे. अभी स्टार्ट होने वाला है सर. स्टार्ट होने वाला है. कोलकाता का मैच है सर. अरे कोलकाता का मैच, कोलकाता का कोई खेलता ही नहीं है. कोलकाता का मैच क्या सर? पंजाब कोलकाता आज जीतेगा सर. अरे जीतेगा. कोलकाता का कोई, कोलकाता का प्लेयर ही नहीं है. यस सर. पंजाब मॉर्गन है सर. केवल मॉर्गन अकेला है, नहीं खेलेगा. कौनर तो कोलकाता का सर. ठीक. मॉर्गन रसेल सर है. रसेल सर. राहुल त्रिपाठी आल्सो सर. चलो मैंने जो क्वेश्चंस किया है लोग आईपीएल देखते हो. व्हाट डू मीन बाय पर्पल कैप? हाईएस्ट रन सबसे ज्यादा विकेट है. मोस्ट विकेट टेकर. कोई विकेट टेकर और मोस्ट हाईएस्ट रन लाइक दैट. एम आई राइट? यस सर. जिसके सर में टोपी रहेगा वो विल बी एक्ट एज ए हाईएस्ट रन. एम आई राइट? और हाईएस्ट विकेट टेकर. समथिंग लाइक दैट. समथिंग लाइक दैट. आयो ऑब्लिक एम्बर जिसके ऊपर टोपी रहेगा इट विल बी एक्टिव इन लो सिग्नल. एक्टिव इन लो सिग्नल. इट विल बी एक्टिव इन लो सिग्नल. जिसके ऊपर टोपी नहीं रहेगा इट विल बी एक्ट एज ए हाई सिग्नल. बार मींस यू नो बार मींस एक्टिव इन लो सिग्नल. विदाउट बार मींस active in high signal. It's clear to everyone? Yes, sir. It's clear? Yes, sir. Yes, sir. Can I proceed for the next? Yes, sir. Very good. Just see what are the meaning of aim and what are the meaning of IO. What are the meaning of aim and what are the meaning of IO? Aim is nothing but a memory of memory and IO is nothing but an input output. IO is input output and aim is a memory. When this signal goes low, memory operations will be performed. When this signal goes low, memory operations will be performed. When this signal goes high, input output operations will be performed. Are you able to understand or not? Jiske sar mein tofi hai uske uske Whenever bar is there means active in low. If bar is not there means active in high. So ये signal एक micro, अच्छा micropoiser में कितना pin है? 40 pin है. कितना pin हम लोग already discuss कर चुके हैं? बोलो. बोलो. अच्छा सोचते रहो बोलना. सोनक आर यू आई हियर मी? सोनक आर यू हियर मी?
Sonak, are you hear me? Yes, sir. I'm sharing, but the screen cannot be shared from my side, sir. I know. So that's why I asked to you that whether you are ready or not. Yes, you can. All the students are requested to scan this QR code to record your attendance. It will be given for 3 minutes. So now it is 3:32. Up to 3:35, it will be activated. After that, the screen will be stopped. Sonak, is it possible the page number 107 scan copy? Can you please repeat once? Gaukar, page number 107 scan copy architecture. Yes, I can share the total ebook. Not ebook. I need this page only in a skin so that I can explain. Okay, just a minute, sir. Or you can send me in my WhatsApp, so I will be. Yes, I'm trying to share it. Only this page, 107. Okay, sir. The flag bits? No, 107, I think architecture. No, actually, I am having the old version, old edition. So, okay. So, 106. Just a minute, sir. Yes, 106 is there. Yeah. Architecture diagram, I need. Yes. Complete, everyone. Sonak, you close. You send me, I will be there. No issue. Just a minute, sir. Not a wait. Yeah, tell me. Sonak, tell me. Yes, sir, I'm sharing the screen. Just a minute, no, sir. No, not required. Not required. Not now. You just send to me on this page only. Oh. I will be there. Okay, sir.
सर आपका म्यूट है वॉइस. ओके आर यू एबल टू लिसन मी? हेलो अभिजीत सर. I'll be taking another attendance in the evening because you know now is 38. Whenever attendance there is a 42, so 4 is left. I don't know who is this 4. किसको full बना रहा है? Attendance देकर चला जाना मतलब बहुत कुछ. अरे जो loss होगा तुम लोगों का होगा, हमारा कुछ नहीं है. क्या हमारा loss होने वाला है? तुम सीखो या ना सीखो, इसमें हमारा कुछ लेना देना है? सीखोगे तो कुछ कर सकते हो, नहीं सीखोगे तो नहीं करोगे, क्या मर्जी. चलो कितना पिन मैंने बोला अभी तक, सोचने के लिए टाइम दिया था मैंने. 16 सर. 24. 17 पिन. 17 पिन बोल दिया. 25. अभी 18 में जा रहा है. ए है 18. Can you explain me why? Can you explain me why? Why 16? Why 17? Why 18? Why 25? Anyone? Just try to explain. भूल तो हो ही सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है. बोलो सर. ए जीरो टू ए मींस सॉरी ए ए जीरो टू ए सेवन ए जी सॉरी ए ए डी जीरो टू ए जीरो टू ए फिफ्टीन इज द एट पिन्स एंड देन ए एट टू ए फिफ्टीन इज द नेक्स्ट एट पिन्स मींस 16 एंड आईओ पिन इज देयर. नो सर. नो सर. एली पिन इज देयर. Yes, ALE pin is here. That is 17. Yes. And now IO member I am discussing, so it is 18. Yes, sir. It's clear. AD0 to AD7 is 8. Another is 8 to F15, another 8. So total is together is 16. ALE is 17. And IO member now I am discussing, that is 18. Here? Yeah. Total, how many pins are there? 18. 40 pin is there. So another 22 pin will be discussed today. Sir, kaun sa pin kitna number mein, it's a not very much important, but kaun sa pin ka kya function hai, it's a very very important. It's a very very important. So what is the function of IO / EMBER? Any idea? What is the function of IO / EMBER? Bolo. Whenever this signal goes low, then memory operations will be performed. When this signal goes high, then input-output operations will be performed. Any doubts? If you have, you can ask me. Otherwise, I will proceed for the next. It's clear? So, one more time, sir. Whenever this signal goes low, you know, then memory operations will be performed. When this signal goes high, then input-output operations will be performed. When this signal goes low, then memory operations will be performed. When this signal goes high, then input-output operations will be performed. Is it clear to you? Yes. Microprocessor, yes, memory operations karega? Kya? Input-output operations karega? That will be decided by IO/EMBER. If this signal goes low, then memory operation. If this signal goes high, then input-output operations. Clear? Yes, sir. Any doubts, anyone? Bolo, Deepak.
Deepak, clear to you? Yes, sir. Okay. Bijoy, are you not saying anything? Are you able to understand? Yes, sir. Okay. So next, another two pin, that is pin number 19 and 20, that is S0, S1. That is S0, S1. 19 and 20, that is S0, S1. What is the function of S0, S1? S0, S1. These two are the status signal. These two are the status signal. These two are the status signal. With the help of these two pin, microcontroller, microprocessor are able to show on the various kind of, you know, various kind of operations like memory read, like memory write, like IO read, like IO write. Depend upon these three pin, microcontroller able to explain several functions. Mean the status of the microprocessor will be able to understood to everyone with the help of these three signal, that is S0, S1 and IO/M bar. Ek table hai iske liye, IO/M bar, S0, S1, 000, 001, 01, 10, 011, aisa karke ek table hai. Aur har ek ke liye alag alag function hai, memory read, memory write, IO read, IO write. जब हम इसको नोट्स देंगे और इसको लिखाएंगे तब हम समझाएंगे इसको, ठीक है? It's just like a status, just like a status. तुम खाना खाए हो कि नहीं, जैसे स्टेटस है एक, ऐसा ही इसका स्टेटस है. This is 19 and 20 number pin. And the next pin, that is 21 number pin, that is RD bar. What are the functions of RD bar? RD full form is read. तो क्या होगा? बार है मतलब? बार है मतलब क्या होगा? लो पोजीशन पे आरडी. बोलो सर. लो सिग्नल लो पे आरडी, मतलब डेफिनेशंस कैसे लिखेंगे? व्हेन दिस सिग्नल गोज लो, मेमोरी रीड और आईओ रीड ऑपरेशंस विल बी परफॉर्म. व्हेन दिस सिग्नल गोज लो, मेमोरी रीड और आईओ रीड ऑपरेशंस विल बी परफॉर्म. दैट इज द डेफिनेशंस. इज इट क्लियर? क्लियर टू यू? It's clear to you? Yes, sir. Very good. Sir. Bolo. Bolo. Say ek bar repeat kar liya. RD bar. Bar matlab active in low signal. So when this signal, RD ka full form hai read. When this signal goes low, memory read or IO read operations will be performed. When this signal goes low, memory read or IO read operations will be performed. When this signal goes low, then memory read or IO read operations will be performed. Is it clear? When this signal goes low, memory read or IO read operations will be performed. Clear to you? Yes, sir. I'm repeating once again. When this signal goes low, memory read or IO read operations will be performed. Clear? Yes, sir. IO. Yes, sir. IO read? Bolo, bolo, bolo. IO ke liye to high signal hoga na, sir. IO operation ke liye. Dekho, IO mein IO operations hoga. Kya memory operations decide karega? Abhi IO operations ke andar read bhi hai, write bhi hai. Read hoga to is bar ko bhi low padna padega, isko bhi high hona padega. Samajh mein aaya? रीड मतलब दोनों हो सकता है, मेमोरी का रीड भी हो सकता है, आयो का भी रीड हो सकता है. अभी रीड होगा, मगर रीड जरूर होगा. रीड मतलब क्या है बोलो तो? रीड तो पढ़ रहे हो. राइट मतलब क्या? राइट एंड रीड का कॉन्सेप्ट बोला. एक एग्जांपल देके बोलो, ऐसा मत कहानी सुनाओ. मतलब कोई बुक का डेफिनेशन हमको नहीं चाहिए,
I don't, you know, I'm not bothering those kind of things. सर रीड का मतलब कि जो स्टोर्ड है बस उसको वो पढ़ेगा, मतलब उसमें कुछ एडिट नहीं कर सकता है, मगर राइट का मतलब है कि उसको चेंज भी कर सकता है या डिलीट भी कर सकता है और उसके जगह पे कुछ रिप्लेस भी कर सकता है। और बहुत इजी करके बोलो ना, मूवीज देखते हो? हाँ सर। किसमें देखते हो? किसमें देखते हो राहुल, मोबाइल में? नहीं सर अभी तो टीवी में ही देख रहे हैं। मोबाइल में नहीं है? अभी नहीं है सर। लैपटॉप है तुम्हारे पास? हाँ सर। लैपटॉप में कुछ मूवीज वगैरह नहीं है? होगा सर। झूठ मूठ मत कहानी सुनाओ हमको, है ना? होगा सर, अभी अभी याद नहीं क्योंकि इधर लैपी में देखे नहीं है। ठीक है, बहुत पढ़ाई कर रहे क्या? हाँ सर चल रहा है सर। सावधानी से पागल ना हो जाओ, थोड़ा बहुत मूवीज देखो, एंटरटेनमेंट भी करो, सब कुछ करो, पढ़ाई चलता ही रहेगा, नो इश्यूज। जो मूवीज देख रहे हो ना तुम्हारे पास लैपटॉप में जो सेव है ना उसको जो देख रहे हो ना, दैट इज नथिंग बट अ रीड। ठीक है, दीपक जादव के पास बहुत अच्छा मूवीज है। क्या मूवीज है? थ्री इडियट। तो थ्री इडियट का जो मूवीज है दीपक यादव के पास था, तुम उससे लैपटॉप, उससे पेन ड्राइव लेके लैपटॉप में लगा के उसको कॉपी किया तुम्हारे लैपटॉप में, दैट इज कॉल्ड राइट। बाहर से ला रहे हो तुम्हारे लैपटॉप के अंदर, इट्स क्लियर? यस सर। सीडी है, सीडी के अंदर कुछ मूवीज है उसको लगा के चला रहे हो, देख रहे हो, दैट इज द रीड। सीडी के अंदर कुछ बांड कर रहे हो, मतलब कुछ दे रहे हो, सीडी जो होता है मतलब वो राइट। पेन ड्राइव में कुछ डेटा दे रहे हो, दैट इज राइट। फॉर पेन ड्राइव दैट इज राइट। इट्स क्लियर टू यू? यस सर। यस सर। सर तुम्हारे लिए रीड राइट कैसे होगा तुम्हारा बॉडी के लिए? तुम्हारा पेट के अंदर कुछ खाना है उसे मुंह में आकर पचा के फिर से गुजार रहे हो, दैट इज रीट। अंदर ही है, अंदर ही लेकर जा रहे हो, फिर अंदर चला जा रहे हो, बाहर से कुछ खाना खा रहे हो, दैट इज राइट। इज इट क्लियर? यस सर। काऊ ने करता है, काऊ ने देखना, रात में करते रहते हैं वो लोग। सो रीड राइट इज क्लियर? सो यस सर। आउटपुट ऑपरेशंस का भी रीड हो सकता है, मेमोरी का भी रीड हो सकता है, दोनों के लिए भी रीड बार को लो होना जरूरी है, नहीं तो रीड नहीं हो पाएगा। नेक्स्ट पिन नंबर 22, दैट इज डब्ल्यू आर बार। क्या फंक्शंस होगा? राइट बोलो रितेश, कुछ बोलो। यस सर, राइट फंक्शन होगा, राइट होने से राइट करेगा। हां लो होगा तो राइट होगा, डेफिनेशंस बोलो एक बार। हम तो रीड का डेफिनेशंस मैंने बोला सर, व्हेन व्हेन सिग्नल इज लो देन मेमोरी ऑपरेशन एंड इनपुट आउटपुट ऑपरेशन डन। मेमोरी ऑपरेशन और इनपुट आउटपुट ऑपरेशंस हिंदी में बोलो ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मेमोरी ऑपरेशन इनपुट आउटपुट ऑपरेशंस बोल रहे हो, ठीक बोल रहे हो, बोलो। सर जब सिग्नल लो होगा ना तो इनपुट आउटपुट एंड मेमोरी ऑपरेशन राइट करेगा। मेमोरी ऑपरेशंस का राइट ऑपरेशन होगा, मेमोरी का राइट ऑपरेशन। व्हेन दिस सिग्नल गोज लो memory write or IO write operations will be performed. When this signal goes to memory write or IO write operations will be performed. It's clear? Everyone is clear? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Can I proceed for the next? Yes, sir. Yes, sir. Very good. So,
22 हो गया, कंट्रोल एंड स्टेटस सिग्नल हमारा एंड, हमारा कंट्रोल एंड स्टेटस सिग्नल कंप्लीट हो चुका है. नाउ वी विल बी कमिंग इनटू द पावर सप्लाई एंड फ्रीक्वेंसी सिग्नल, जस्ट सी एंड चेक, है ना? यस सर. पावर सप्लाई एंड फ्रीक्वेंसी सिग्नल वीसीसी कनेक्टेड विथ क्लास 5 वोल्ट डीसी पावर सप्लाई, क्लास 5 वोल्ट डीसी पावर सप्लाई, वीसीसी कनेक्टेड विथ क्लास 5 वोल्ट डीसी पावर सप्लाई, ग्राउंड कनेक्टेड विथ वर्चुअल ग्राउंड मींस ग्राउंड, VCC connected with plus 5 volt DC power supply and ground connected with the ground. Another 2 pin. Matlab 22 ho gaya, 23, 24 complete. Is it clear? Ye mic upaisa ko chalane ke liye voltage and you know ground dena jaruri hai isliye. So 24 is clear to everyone? Say ek bar repeat kar dijiye. VCC ek pin hai. 22 ke baad 23rd pin. Wo plus 5 volt DC power supply ke saath jure hua rehta hai. ग्राउंड वो ग्राउंड के साथ जुड़े हुए रहता है माइक्रोप्रोसेसर, माइक्रोप्रोसेसर का ग्राउंड पिन के साथ जुड़े हुए, तो तुम कोई भी पावर सप्लाई से तुम्हें 5 वोल्ट डीसी और ग्राउंड दे सकते हो, वो जुड़ जाएगा वीसीसी के साथ और ग्राउंड के साथ. इट्स क्लियर टू ऑल? सर ये इनपुट पिन होता है क्या माइक्रोप्रोसेसर के लिए? इनपुट पिन है. यस सर. तुमको 5 वोल्ट देना है, पावर नहीं दोगे तो चलेगा कैसे, इसीलिए पावर देना पड़ रहा है. इज इट क्लियर? 5 वोल्ट डीसी, 5 वोल्ट डीसी सर, नॉट एसी. यस सर. एंड ग्राउंड के साथ. इट्स क्लियर? यस सर. यस सर. कैन आई प्रोसीड फॉर द नेक्स्ट? यस सर. यस सर. यस सर. नेक्स्ट क्लॉक इन, व्हाट इज द फंक्शन ऑफ क्लॉक इन? क्लॉक इन कनेक्टेड विद ए क्रिस्टल, क्रिस्टल इज जस्ट लाइक ए घंटा, डंग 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 मींस देयर इज अ वाइब्रेट, मींस हियर हियर यू नो वी आर गिवन अ क्लॉक, हम लोग एक क्लॉक देंगे, माइक्रोप्रोसेसर को क्लॉक देंगे, इन मतलब इन करेगा माइक्रोप्रोसेसर के अंदर. ये क्लॉक के ऊपर क्या होगा डिपेंड करेगा, माइक्रोप्रोसेसर स्पीड डिपेंड करेगा. क्या क्लॉक हो सकता है मैक्सिमम? 3 to 5 केजी. हाँ बोलो, 3 to 5 क्या केजी? मेगाहर्ट्ज़. हम लिखने के बाद तुम लोगों को बोलना चाहिए, मैंने बोला था तो हो गया, ले दी 3 to 5 मेगाहर्ट्ज़ में माइक्रोप्रोसेसर काम करता है. तो इधर क्लॉक हम लोग 3 to 5 मेगाहर्ट्ज़ के बीच में कुछ दे सकते हैं, उससे ज्यादा नहीं उससे कम नहीं, राइट? इज इट क्लियर? यस सर. अभी एक चीज याद रखना, क्रिस्टल का फ्रीक्वेंसी जो होगा माइक्रोप्रोसेसर का क्लॉक फ्रीक्वेंसी उसका हाफ होगा. क्रिस्टल का फ्रीक्वेंसी, क्रिस्टल फ्रीक्वेंसी, क्रिस्टल फ्रीक्वेंसी एक्स होगा तो माइक्रोप्रोसेसर का क्लॉक फ्रीक्वेंसी होगा x/2. तुम लोग का कॉलेज में जो किट है ESA का किट देख लेना, इट्स कनेक्टेड विथ, हम दिखाएंगे जरूर मौका मिलेगा तो, क्रिस्टल यू नो माइक्रोप्रोसेसर किट कनेक्टेड विथ 6.144 मेगाहर्ट्ज क्रिस्टल, 6.144 मेगाहर्ट्ज क्रिस्टल, 6.144 मेगाहर्ट्ज क्रिस्टल. तो 6.144 मेगाहर्ट्ज क्रिस्टल के साथ कनेक्ट हुए रहेगा तो इसका क्लॉक फ्रीक्वेंसी कितना होगा? 6.144 by 2. Is it clear? Yes sir. Yes sir. 6.144 by 2. So clock hoga 6.144
बाई टू क्योंकि क्लॉक कनेक्टेड जो क्रिस्टल कनेक्टेड है 6.144 मेगाहर्ट्ज का क्रिस्टल कनेक्टेड होगा तो इसका हाफ क्लॉक के हिसाब से काम करेगा 6.144 क्लॉक होगा तो उसका हाफ से काम करेगा 6.144 बाई टू राइट इट्स क्लियर टू ऑल इट्स क्लियर एवरीवन इज क्लियर यस सर यस सर इट्स अ क्लॉक इन सर माइक्रोबजर किट कोई देखे हो नहीं अरे हाँ ना कुछ तो बोलो देखे नो हो सर नो सर नो सर नहीं देखे हो सर तुम लोग मदरबोर्ड देखे हो कभी यस सर हाँ सर मदरबोर्ड देखे हो इतना बड़ा बोर्ड होता है Yes, sir. लंबाई में इतना चौड़ाई में इतना बहुत बड़ा बोर्ड होता है इस बोर्ड में एक ही कोराई 3 कोराई 5 कोराई 7 आईसी रहता है एक ही कोराई 3 कोराई 5 कोराई 7 आईसी रहता है बाकी जितना सारा आईसीज है इसको वो इसका हेल्पिंग हैंड बोलते हैं इसको इसका हेल्पिंग हैंड बोलते हैं राइट बाकी जितना सारा आईसीज रहता है इसको क्या बोलते हैं इसका हेल्पिंग हैंड इट्स क्लियर टू यू यस सर तो हेल्पिंग हैंड मतलब क्या है उसको हेल्प करता है उसको हेल्प करता है राइट उसको हेल्प करने के लिए जो रहता है तो सारा का सारा हेल्पिंग हैंड ओनली वन इज नथिंग बट ए माइक्रो प्रोसेसर और ओनली वन इज अ प्रोसेसर कोई पूरी किए और पूरी घूमने के लिए नो सर पूरी नहीं किया है पूरी में जगन्नाथ देव है मतलब जानते भी हो हाँ यस सर जानते हैं यस सर व्हाट आर द बेसिक डिफरेंस बिटवीन गॉड जगन्नाथ एंड विथ रिस्पेक्ट टू एनी अदर गॉड्स एक ही डिफरेंस है जगन्नाथ के साथ दूसरा हर एक भगवान का हम ज्यादा क्वेश्चंस करता है ना नो सर यही तो क्वेश्चंस कर रहे हैं तुम लोगों को नहीं सर समझाने के लिए कर रहे बोलो क्या डिफरेंस है बेसिक एक डिफरेंस है जो सारे भगवान से अलग है बहुत अच्छा है सर जो मांगता है उसको दे देता है पूरा इसीलिए सब बहुत सारा सब भगवान देते हैं क्या देते हैं सब भगवान देते सब भगवान देते कोई कुछ नहीं देता है जो करना पड़ता है खुद को करना पड़ता है तो भगवान के पास बहुत कष्ट करके जाना 30 किलोमीटर पैदल जाना नहीं तो बाइक लेकर जाना 400-500 किलोमीटर ये कोई नहीं है यार खुद को करना पड़ता है खुद को मेहनत करना पड़ेगा भगवान उसको ही उसके लिए ही सजाग हो जाएगा सब कुछ देगा कितना मेहनत कर रहे हो देखता है ये डिफरेंस नहीं है डिफरेंस कुछ है कोई नहीं देखे हो इधर में जगन्नाथ देव को उसको पिक्चर भी नहीं देखे हो कभी रथ नहीं टानते हो रथ हर एक जगह में चलता है झारखंड में बहुत जगह में चलता है रथ Yes, sir. तो जगन्नाथ है तो कभी नहीं देखे हो जगन्नाथ को yes, बढ़िया से देखना जगन्नाथ देव का कोई हाथ पैर नहीं रहता है yes, sir. जगन्नाथ देव का कोई हाथ पैर नहीं रहता है सिर्फ ब्रेन एंड बॉडी रहता है इसीलिए माइक्रो प्रोसेसर को हम जगन्नाथ बोलते हैं व्हाई There is a no hand of or legs to the microprocessor. So that's why I called microprocessor to Jagannath. So, हाथ चाहिए, बाहर से हाथ लगाओ, पैर चाहिए, तो पैर लगाओ, ये हाथ पैर लगाने के लिए जितना सारा कुछ चाहिए, इसको सारा को सारा हम लोग बोलते हैं, helping hand or peripheral ICs. Peripheral ICs or helping ICs. It's clear to all? Yes, sir.
यस सर हर एक हाथ लगाओ पैर लगाओ कुछ भी लगाओ जो जो लगाओगे सब बाहर से लगना पड़ेगा इसको हम लोग बोलेंगे हेल्पिंग हैंड क्लियर टू यू इट्स क्लियर यस सर कैन आई प्रोसीड फॉर द नेक्स्ट यस सर यस तो बेसिकली कोई भी तुम लोग लगाओ जो भी लगाना चाहते हो सारा का सारा जो है उसको हम लोग पेरिफेरल बोलते हैं अभी जो क्लास चल रहा है उसमें प्रोसेसर कौन है प्रोसेसर कौन है यस नौकरी ये तुम्हारा नंबर नहीं मिलेगा हमको प्रोसेसर नहीं बोलने से सो आई एम द प्रोसेसर यू ऑल आर हेल्पिंग हैंड ऑफ मी यू ऑल आर हेल्पिंग हैंड ऑफ मी तो तुम लोग कितना तेज पढ़ोगे कितना फास्ट पढ़ोगे दैट विल बी डिसाइडेड बाय मी नॉट डिपेंड अपन यू इट विल बी डिसाइडेड बाय मी मैंने जितना जल्दी बोलेंगे तुम लोग उतना जल्दी सुनोगे हम जितना धीरे धीरे बोलेंगे उतना तुम धीरे धीरे सुनोगे जैसे what is the PC? PC is nothing but a program counter that is needed to be executed that is means total the PC that is the function of program counter are you able to understand no sir so this is nothing but a my clock is too high which you cannot receive aise bhi koi faculty aayega hum tum logo ko aaj micro processor par aayenge aaj ka time khatam ho gaya kal fir se bolenge ho gaya so basically depend upon the speed your speed will be controlled so there is another signal name is clock out is a input signal to all the peripherals matlab tumhara tum logo ke liye ye input signal hai which is given by me which is given by processor given to you as a input signal hum jitna speed mein देंगे उतना स्पीड पे तुम लोग काम करोगे इज इट करेक्ट यस सर हम जितना फास्ट देंगे उतना फास्ट तुम लोग काम करोगे हम जितना स्लो देंगे उतना स्लो में तुम लोग काम करोगे क्लियर टू यू इट्स क्लियर टू यू यस सर सर सो बेसिकली क्लॉक आउट सिग्नल is a input signal to all the peripherals clock out signal is a input signal to all the peripherals you know but it's given by the processor it's given by the microprocessor ye dega and tum log sare ke liye ye hoga input clear to all yes sir तो क्लॉक आउट माइक्रोप्रोसेसर ने देगा और तुम लोगों के लिए इनपुट होगा तो इतना कितना भी नंबर पिन हुआ पहले हुआ था 22 23 24 25 26 हो चुका है एंड हमारा ये जो ये था ये भी खत्म हो गया कौन सा था कंट्रोल एंड स्टेटस सिग्नल इजंट इट Yes, so sir. Control and status sir, signal. Power supply and frequency signal. Power supply frequency बहुत पहले तो हो रहा हाँ ये power supply and frequency हुआ इसके पहले control and status भी हो गया. So control and status signal complete, power signal complete. Now we will be coming into the. बोलो क्या नाम है? Externally initiated. बोलो बोलो. Trucks and externally initiated. सुनाई नहीं दे रहा है कुछ किसको क्या सुनाई दे रहा है पता नहीं हमको एकदम सुनाई नहीं दे रहा है हम जोर में बोलते हैं जोर में सुनने को एक्सेप्ट भी करता है तेजी से बोलो ना क्या प्रॉब्लम है इंटरप्ट एंड एक्सटर्नली इनिशियलाइज सिग्नल हमको पता है इंटरप्ट व्हाट डू मीन बाय इंटरप्ट रुकावट पढ़ने के बीच बीच क्वेश्चन कर देते हो ये रुकावट आ जाता है राइट पढ़ने के बीच में जो क्वेश्चन करते हैं इससे रुकावट आता है राइट यस सर तो नहीं करना चाहिए क्वेश्चन तो इसीलिए मैंने बोल दिया
कल से क्वेश्चंस बंद, आज से क्वेश्चंस बंद, क्वेश्चंस करने से मैंने नंबर में देखा। क्वेश्चन करना भी जरूरी है सर, क्वेश्चन करिएगा सर। तो इंटरप्ट, इंटरप्ट इज जस्ट लाइक ए डिस्टर्ब टू द क्लास, बट इट्स रिक्वायर्ड, बट इट्स रिक्वायर्ड। मैंने कुछ देर पहले देखो शायद अरविंद का ना किसका एक पीछे से आवाज आ रहा था, मैंने क्या किया पार्टिसिपेशन लिस्ट में जाकर उसको म्यूट कर दिया। तो दिस काइंड ऑफ इंटरप्ट इज नॉट रिक्वायर्ड, बट हमने क्वेश्चंस कर रहे हैं, तुम क्वेश्चंस कर रहे हो, इसका जरूरत है। तो जो जरूरत नहीं है उसको हम बंद भी कर सकते हैं। यस सर। और जिसका जरूरत है उसको बंद नहीं भी कर सकते। कुछ कुछ इंटरप्ट ऐसा होता है जिसको कभी बंद नहीं कर सकते हो। प्रीति तुम्हारा घर किधर है? ओ देवघर में है। प्रीति बोला देव दुमका में है। प्रीति का घर दुमका में है, मतलब दुमका में है, मतलब वो हेमंत सोरेन का आदमी है, मतलब वो सीएम का आदमी है। उसका क्वेश्चन हमको हर एक टाइम लेना है, उसको बंद नहीं कर सकते, राइट? सो प्रीति इंटरप्ट इज ऑलवेज एनेबल, प्रीति इंटरप्ट इज ऑलवेज एनेबल। बट राहुल कुमार फ्रॉम बेंगलोर, उसका नाम है मास्केबल इंटरप्ट। उसका नाम है मास्केबल इंटरप्ट। मास्क मतलब अभी जो पढ़ रहे हो मास्क, मुखोश बंगाली में बोलते हैं। तो मास्क, मास्क जो है मास्केबल इंटरप्ट हम किसको बोलेंगे? दोज इंटरप्ट यू नो यू कैन एनेबल और डिसेबल, यू कैन एनेबल और डिसेबल। बट नॉन मास्केबल इंटरप्ट इज दोज इंटरप्ट यू कैनॉट एनेबल और डिसेबल, लाइक प्रीति कुमारी ऑलवेज एनेबल, लाइक इन रियल लाइफ, लाइक यू नो स्मोक डिटेक्टर, स्मोक डिटेक्टर इज ऑलवेज एनेबल, like smoke detector is always enabled. It's clear to you? Yes, sir. Like smoke detector, it's always will be enabled. Clear to you? Clear, can I proceed? Yes, sir. So, next we will be coming, there are several interrupts. देखो इधर में बहुत सारा इंटरप्ट है, ऐसा माइक्रोप्रोसेसर के भी बहुत सारा इंटरप्ट है। नेम नंबर वन, ट्रैप नंबर टू, आरएसटी 7.5, नंबर थ्री आरएसटी 6.5, नंबर फोर आरएसटी 5.5 and number 5 INTR, number 5 INTR. देखो trap ये जो interrupt है इसको कभी भी तुम disable नहीं कर सकते हो, इसको कभी भी disable नहीं कर सकते हो। तो trap के हम लोग बोलेंगे non maskable interrupt, कभी तुम उसको डिसेबल नहीं कर सकते हो। INTR को बाकी जो सारा है इसको तुम इनेबल डिसेबल कर सकते हो, इसको इसके लिए हम बोलेंगे मास्केबल इंटरप्ट। मास्केबल इंटरप्ट किसको बोलेंगे? इसको इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। क्या क्या है मास्केबल इंटरप्ट? RST 7.5, 6.5, 5.5 एंड INTR। ओके, इज इट क्लियर? सर मान के चलो चार जन एक साथ हमको क्वेश्चंस करेगा, हम चार जन के आंसर एक साथ दे पाएंगे? नो सर। एक एक करके देंगे? यस सर। सबसे पहले देंगे जो हमारे पास इज क्लोज्ड, जो हमारे पास क्लोज्ड है। इधर देखो प्रीति आया है दुमका से, एंड यू नो
प्रीति तुम्हारा बात सुने, तुमका तुम्हारा घर नहीं है, हम एग्जाम्पल के लिए कर दिया है, सुविधा हो इसीलिए, सब हमारा फायदा के लिए हम करते हैं, तुम्हारा फायदे के लिए कुछ नहीं। तो तुम्हारा घर चेंज कर दिया, तो प्रीति का घर, प्रीति यू नो को फर्स्ट प्रेफरेंस देना पड़ेगा क्योंकि सीएम का आदमी है, तो यू नो प्रीति इज गेटिंग द हाईएस्ट प्रायोरिटी, प्रीति इज गेटिंग द हाईएस्ट प्रायोरिटी, राइट? इट्स क्लियर? नेक्स्ट मान के चलो रोल नंबर फोर, रोल नंबर फोर, आर यू हियर मी? यस सर। रोल नंबर फोर इज द लास्ट प्रायोरिटी, लोएस्ट प्रायोरिटी, इन बीच में राहुल है, कोई है, अरविंद है, सब है, लास्ट है, लोएस्ट प्रायोरिटी रोल नंबर फोर। तो प्रीति तुमको कैसा लग रहा है अभी हाईएस्ट प्रायोरिटी मिलने से? अच्छा लग रहा है। रोल नंबर फोर कैसा लग रहा है? थोड़ा खराब, थोड़ा खराब लग रहा है। चलो तुमको एक ना हम चॉकलेट खिला देता है, इसीलिए तुमको खराब ना लगे, सिर्फ तुमको ही खिलाएंगे, दूसरे किसी को नहीं खिलाएंगे, राइट? यस सर। अरे सचमुच चॉकलेट नहीं, देखो ना चॉकलेट की जगह में क्या देता है, आई एन टी ए बार, इट्स ओनली द एक्नोलेजमेंट सिग्नल ऑफ आई एन टी आर, इट्स ओनली एक्नोलेजमेंट सिग्नल ऑफ आई एन टी आर, आई एन टी ए बार, इट्स द ओनली एक्नोलेजमेंट सिग्नल ऑफ आई एन टी आर, एक ही एक्नोलेजमेंट सिग्नल है आई एन टी आर बार को, कैसे? सबसे लोएस्ट प्रायोरिटी है, इसीलिए मैंने उसको चॉकलेट दिया और कुछ नहीं, मगर इसका फंक्शन क्या है समझ लो। मान के चलो प्रीति एक क्वेश्चन किया, सर 2+2=2 क्या होता है, राहुल ने एक क्वेश्चन किया 3+5 क्या होता है, अरविंद ने क्वेश्चंस किया, साला ने एक एक अलग अलग क्वेश्चंस किया, मैंने किसी का क्वेश्चन सुने कि नहीं सुने तुम लोगों का पता नहीं चलेगा, मगर जब भी रोल नंबर फोर हमको क्वेश्चंस करेगा सर 5+5 क्या होता है, मैं तुरंत आंसर दूंगा, रोल नंबर फोर आई विल बी गिवन योर आंसर शॉर्टली, आई रिसीव योर क्वेश्चन, मतलब हम उसको एक्नोलेज करेंगे ये तुम्हारा क्वेश्चन हमको मिला है, तो रोल नंबर फोर एबल टू अंडरस्टैंड दैट माय क्वेश्चन इज रिसीव्ड बाय सर, सर विल बी गिवन द आंसर शॉर्टली व्हेनेवर ऑल द क्वेश्चंस इज आंसर्ड, इज इट क्लियर टू ऑल? यस सर। किसके लिए सिर्फ है ये? Only for INTR, बाकी किसी के लिए नहीं है, बाकी कोई इंटरप्ट के लिए एक्नोलेजमेंट सिग्नल नहीं होता है, सिर्फ एंड सिर्फ INTR के लिए होता है। बोलो तो ये सब पिन कौन सा इनपुट होगा, कौन सा आउटपुट होगा? इंटरप्ट, हम प्रोसेसर है, इंटरप्ट कौन आ रहा है, हमारे पास आ रहा है ना, इंटरप्ट तो हमारे पास आएगा, इनपुट सिग्नल टू मी, ऑल आर इनपुट सिग्नल, एक्नोलेजमेंट चॉकलेट कौन देगा? चॉकलेट कौन देगा? रोल नंबर फोर हमको देगा, आप दीजिएगा, हम देंगे प्रीति को, सॉरी रोल नंबर फोर को, तो बेसिकली you know INTA bar is a output signal, rest all are the input signal, ye sab interrupt pin hai, ye sirf interrupt acknowledgement pin hai, ye sara interrupt pin hai and ye sirf interrupt acknowledgement pin hai, it's clear to all? Yes sir, koi doubts hai? कोई डाउट्स है? हैं? नो सर। सो दीज आर द इंटरप्ट, याद रखना इंटरप्ट जरूरी भी पड़ता है, इंडस्ट्री में इंटरप्ट का क्या जरूरत है, कोई एग्जांपल दे सकते हो सर? जैसे ओवरहीटिंग्स के लिए इंटरप्शन चाहिए,
या फ्यूल टैंक है तो उसमें अगर क्वांटिटी लो हो रहा है या हाई हो रहा है तो उसके लिए इंटरप्शन चाहिए प्रोसेस में. हम एक रियल लाइफ दे रहे हैं. हमारा फेसबुक प्रोफाइल में तुम लोगों को मिल जाएगा कुंतल नायक बोल के हमारा एक फ्रेंड है. अभी है नहीं, अभी था, गुजर गया है. कुंतल नायक हमारे साथ बीटेक किया था. वो भाईजैक प्लांट में काम करता था. भाईजैक प्लांट में ना बहुत सारा इंडिकेटर रहता है, जैसे हुटर बजता है, लाइट जलता है. क्यों? मान के चलो ओवर हीटिंग, मान के चलो कोई बॉयलर ड्राम है तो उसमें पानी घट जाएगा तो भी कोई सिग्नल देगा, क्योंकि पूरा ड्राई हो जाएगा तो बॉयलर ड्राम ब्लास्ट करेगा, मतलब ब्लास्ट होगा. ब्लास्ट होने से सब कोई मर जाएगा. तो ऐसा ही हुआ था उसके साथ भी. रात में वो लोग सो गया था, शायद जो ये था सायरन फायरन था उसको बंद करके सोए थे, और नहीं तो बंद करना नहीं चाहिए था, फिर भी कोई बाय फोर्स बंद किए थे, और नहीं तो टेक्निकली कोई प्रॉब्लम के लिए वो सिग्नल उस दिन नहीं बजा. इसी के लिए पूरा प्लान ब्लास्ट करके सब मर गया. तो दिस इज इंडिकेटर इज रिक्वायर्ड. मीन्स से तुम्हारा घर में मान के चलो तुमको लगता है जब टेम्परेचर 30 डिग्री के नीचे चला जाएगा तब एक इंडिकेटर बजाना, रेड लाइट जलाना, मतलब तुमको एसी ऑन करना है. जब तुम्हारा टेम्परेचर ऊपर 30 डिग्री के ऊपर चला जाएगा तो, जब 20 डिग्री से नीचे चला जाएगा तो तुमको ग्रीन सिग्नल जलाना है. ग्रीन सिग्नल जलाना मतलब तुमको हीटर ऑन करना है. सो आपसे अब चलते रहेगा. तो इसके लिए तुमको एक इंटरप्ट का जरूरत पड़ेगा. जब भी इंटरप्ट आएगा ऑटोमेटिकली और रेड बल्ब और ग्रीन बल्ब जला देगा. राइट, क्लियर? यस सर. तुम लोगों का भूख लग गया? यस सर. दिस इज नथिंग बट इंटरप्ट. दिस इज नथिंग बट इंटरप्ट. मतलब देखो तुम्हारा क्लास चल रहा था, अभी तुमको ब्रेन में एक सिग्नल आ रहा है, जो तुम्हारा फूड लेवल घट गया, तो ये इंटरप्ट. ऐसा बोल रहा हो, मुंह में बोल रहा, उसके बाद ब्रेन बोल रहा है, मुंह में बोलो एक खाना खाने जाना है और जाना है दूसरा जगह में घूमने घूमने के लिए. तो दिस इज अनदर काइंड ऑफ इंटरप्ट. ऑल आर इंटरप्ट. इट्स क्लियर? Yes, sir. Can I proceed for the next? Yes, sir. Yes, sir. Very good. मान के चलो हम टेलीफोन ऑपरेटर है, हम क्लास भी लेते हैं, टेलीफोन ऑपरेटर है. अभी राहुल अरविंद के साथ बात करना चाहता है, प्रीति रोल नंबर 4 के साथ बात करना चाहता है, ये सब बहुत सारा जन के साथ बात करना चाहता है. तो तुम लोग क्या बोलोगे? सर, राहुल बोलेगा सर सर हमारे साथ अरविंद का थोड़ा लाइन लगा दीजिए ना. ऐसा ही चलता था पहले. तो हम क्या करेंगे, तुम्हारे साथ अरविंद का लाइन जोड़ देंगे. तुम लोग बात करोगे, हम बैठे रहेंगे. इसके बाद तुम्हारा बात होने के बाद प्रीति का लाइन लगा देंगे रोल नंबर 4 के साथ. ऐसा ऐसे करते करते ऐसे करके हर एक के साथ हर एक का लाइन जुड़ जाएगा. जोड़ेंगे, जब तक जोड़ेंगे तब तक हम क्या करेंगे? आइडल बैठे रहेंगे. हमारा कोई काम रहेगा? नो सर. हाँ बोलो. नो सर. तो ये हम जो आइडियल बैठे रहेंगे इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा? हमको एक काम देना पड़ेगा. मतलब एक हम हर एक टाइम एंगेज ही रहेंगे, तुम लोगों का काम करते रहेंगे. मतलब एक क्लास में एग्जांपल के हिसाब से बोलेंगे. मान के चलो तुम्हारा तो कितना स्टूडेंट है हमको तो आज तक पता नहीं चला. चलो जो भी है, मान के चलो तुम्हारा 30 स्टूडेंट है. 30 स्टूडेंट जो बैठे है, क्लास करने सबको अच्छा लगता है?
किसको क्लास करना अच्छा लगता है? रोल नंबर 4 को? यस सर। हाँ सर, इतना ऑयल डालो हम गिर जाएंगे सर। क्लास करना अच्छा लगता है किसी को? हो ही नहीं सकता सर, नहीं लगता। हाँ नहीं लगता सर, सुनाई नहीं दे रहे। अच्छा नहीं लगता है क्लास करना। अच्छा नहीं लगता है क्लास करना, ठीक। सबको ही अच्छा नहीं लगता ना, किसी किसी को अच्छा लगता है। देखो, अच्छा लगे ना लगे करना पड़ता है, क्योंकि इसके ऊपर ही मार्क्स है। इसको सीखेंगे तो भी नौकरी मिलेगा, तब हमारा जो मतलब ये है क्या बोलेंगे, हमारा जो तुम्हारा फ्यूचर है वो थोड़ा सिक्योर्ड होगा। फ्यूचर में हम थोड़ा दूसरा काम में अच्छा काम मिलेगा तो हमारा लाइफ स्मूथ होगा। यही कारण में हम लोग एक्चुअली पढ़ाई करना पड़ता है। इज इट क्लियर? तो ये जो क्लास करना अच्छा लगता नहीं है, ये नहीं है, तो क्लास में कुछ डिस्टर्ब तो करना चाहिए। क्लास में डिस्टर्ब नहीं करेंगे तो सर तो बक बक करते रहेंगे और कितना देर तक हम सुनते रहेंगे, हाँ कि नहीं? हाँ सर। इसीलिए तुम लोग जो बदमाशी करते हो हमारे हमारे पास, वो 1% के बराबर है, क्योंकि उससे कई गुना ज्यादा बदमाशी हम करके आया है। तो हमारे साथ बदमाशी करने आओगे तो जरूर पकड़ा जाओगे, जरूर का जरूर पकड़ा जाओगे, क्योंकि हाँ उससे भी और भयानक बदमाश था, उतना अच्छा नहीं था। तो तो मैंने जो बोल रहा था, तो ये जो क्लास डिस्टर्ब करने के लिए, अभी मान के चलो दीपक यादव एकदम लास्ट बेंच में बैठे हैं, एंड यू नो तनुश्री, तनुश्री आर यू हियर मी? यस सर। वेरी गुड। तनुश्री एकदम सामने बेंच में बैठे हैं, तो दीपक बोला सर हमारा एक बुक है, मैं तनुश्री को देके आए। तो हम एक्चुअली इन जनरल हमारे पास देखो कोई नोट्स नहीं है, आज के डेट में हमारे पास कोई नोट्स नहीं है जो हम देख के बताए। हम हमारा दिमाग से नोट्स बोल के देखता है, इसलिए हम क्लास में ज्यादा से ज्यादा सामने कम रहता है, पीछे ज्यादा रहता है। जब हम क्लास में क्लास लेता हूँ पीछे से पढ़ाता हूँ, तो हम तो इधर उधर घूमते रहता है। तो मान के चलो दीपक क्या करेगा, वो जो दो चेयर के बीच में जो गैप है उसी से दीपक आएगा तनुश्री के पास, मतलब वो जो बस है उसको दीपक एक्सेस करेगा। एम आई राइट? समझ में आया कि नहीं? लास्ट बेंच में था, आना है सामने बेंच में, मतलब दीपक को क्या करना पड़ेगा, उठ के वो दोनों जो ये है ना, दोनों टेबल के बीच में जो रास्ता है उसी के अंदर से आना पड़ेगा, उसी के अंदर से आना पड़ेगा। मीन्स दीपक विल बी एक्सेस द एक्सटर्नल बसेस। एम आई राइट? यस सर। मगर वो किसके क्या, वो उसको लेकर कौन काम कर रहा था? हम काम कर रहा था, मतलब उसको हम थोड़ा बोल रहा था, उधर हम इधर उधर घूम रहा था, मैंने देख रहा था कौन क्या लिख रहा है। तो दीपक क्या करेगा, सर आई वांट टू ट्रांसफर दिस बुक टू तनुश्री। तनुश्री क्या करेगा, तनुश्री हमको रिक्वेस्ट करेगा, हम तनुश्री के साथ हम परमिशन देंगे, वो डेटा ट्रांसफर करेगा, इसलिए हमारा क्लास हैम्पर होगा। तो मैंने जानते ही, तो मैंने तुमको तो बोला ही है, जो जो तुम लोग बदमाशी करोगे उससे कई गुना ज्यादा बदमाशी हम करके आए हैं, तो हम जानते ही है तुम क्या करोगे। मैंने क्या किया, मैंने राहुल को अभी जिम्मा दे दिया। राहुल यू आर द क्लास टीचर, यू आर द यू नो सीआर, यू आर द सीआर क्लास रिप्रेजेंटेटिव। जो जिसके पास जो डेटा जिसको देना है ये तुम्हारा जिम्मा है, कोई गलती होगा तो तुमको हम पकड़ेंगे। दीपक का डेटा लेना है, तनुश्री को देना है, और तुम करोगे। दीपक आज से हमको रिक्वेस्ट नहीं करेगा, तुमको रिक्वेस्ट करेगा। तो तुम आपस में ये सब डेटा ट्रांसफर जिसके पास से लेना, जिसको देना है, जो करना है सारा कुछ तुम करना, हम सिर्फ सामने और पीछे खड़ा होकर पढ़ाएंगे और पढ़ाते ही रहेंगे, तुम सिर्फ ये सब करते रहना। Is it clear to all? Yes, sir. तो ये जो राहुल का नाम है, इसका नाम है DMA कंट्रोलर। क्या नाम है?
डीएमए कंट्रोलर का काम है एक जगह से डेटा लेकर दूसरा जगह में भेजना, एक जगह से डेटा लेकर दूसरा जगह में भेजना यही काम है डीएमए कंट्रोलर। सो डीएमए कंट्रोलर इज बेसिकली डूइंग द डेटा इज कॉपीड फ्रॉम वन मेमोरी लोकेशंस टू अनदर मेमोरी लोकेशन। द डेटा इज कॉपीड फ्रॉम वन मेमोरी लोकेशंस टू अनदर मेमोरी लोकेशन। मे बी 10 बाइट्स ऑफ डेटा, मे बी 20 बाइट्स ऑफ डेटा, मे बी 30 बाइट्स ऑफ डेटा, मे बी 40 बाइट्स ऑफ डेटा, सेवरल डेटा, इट विल बी कॉपीड फ्रॉम वन मेमोरी लोकेशंस टू अनदर मेमोरी लोकेशंस एंड दैट इज अ फंक्शन इज होल रिस्पांसिबल फॉर द डीएमए कंट्रोलर। तो इससे क्या हो रहा है, हम फ्री हो जा रहे हैं, हमारे होकर राहुल काम कर रहे हैं। इतना छोटा काम के लिए हमको इन्वॉल्व मत करो, राहुल को दो, राहुल कर देगा, आई विल बी डू द अदर्स वर्क, राइट। तो ये सब के लिए डीएमए कंट्रोलर को मैंने सेट किया, डीएमए कंट्रोलर ये काम करेगा। अभी बोलो डीएमए कंट्रोलर कैसे करेगा, क्योंकि डीएमए कंट्रोलर को भी तो वो पैसेज चाहिए, चाहिए कि नहीं? डीएमए कंट्रोलर तो भगवान नहीं है जितने दीपक को डेटा को उठा के फेंकेगा और जो तनुश्री के हाथ में ही पड़ेगा, दूसरा जगह में भी पड़ सकता है। तो दीपक को क्या करना, तो राहुल को क्या करना पड़ेगा, वो पूरा जो कॉपी है, जो बुक्स वगैरह है, उसको लेकर उठा के तनुश्री के पास देकर आना पड़ेगा। तो जो बीच में जो एक्सेस है, वो एक्सेस को यूज करना पड़ेगा। इज इट क्लियर? तो दीपक पहले रिक्वेस्ट करेगा, किसको पहले हमको कर रहा था, अभी हमको नहीं करेगा, अभी राहुल को करेगा। राहुल को करेगा जो आई वांट टू ट्रांसफर द डेटा टू तनुश्री, आई वांट टू ट्रांसफर डेटा टू इरफान, आई वांट टू डेटा ट्रांसफर डेटा टू राहुल, आई एम ट्रांसफर टू डेटा सोनक सर, आई एम ट्रांसमिट टू डेटा ममता कुमारी, राइट। तो दीपक बोलेगा राहुल को, हम इसको इसको डेटा देना चाहता है। तो राहुल क्या करेगा, राहुल विल बी रिक्वेस्ट मी सर रिलीज ऑल द बसेस, ऑल द एक्सटर्नल बसेस। सो कोई प्रॉब्लम नहीं, हम इधर पीछे चला जाएंगे और सामने चला जाएंगे, हम सामने बैठ के पढ़ाते रहेंगे, तुम लोग डेटा ट्रांसफर करते रहो, हमारा कोई प्रॉब्लम नहीं है। इज इट क्लियर? यस सर। It's clear? Clear to everyone? Yes, sir. So, basically, ये जो data transfer होगा, ये पूरा का पूरा जिम्मा लेगा राहुल। हमने कुछ भी नहीं करेंगे। I will not do anything. So, I just sit idle and Rahul do everything. ये जो राहुल का पूरा जो काम है, राहुल का ये काम करने के लिए राहुल के पास दो सिग्नल रहेगा, हमारे पास भी दो सिग्नल रहेगा, जिससे राहुल हमसे बात कर सकते हैं। राहुल हमको भेजेगा होल्ड सिग्नल, HOLD, होल्ड सिग्नल। क्या नाम है? HOLD, होल्ड सिग्नल। होल्ड सिग्नल इज सेंडिंग टू राहुल एंड यू नो I receive the hold signal from the DMA controller as a input pin for me, as a output pin from Rahul. And whenever I receive the hold signal, I will be come as soon as possible in the front, or I will be go as soon as possible back. Means I will be leave all the external buses. I will be simply execute my own instructions, my own program. हम जैसे story बोलते रहते हैं, उस time में भी story बोलते रहूँगा। तुम लोग सिर्फ data transfer जो करना है, वो करते रहोगे। तो हम जब उधर से जो bus से हम निकल के सामने आ जाएंगे, मतलब whenever I am releasing the bus as soon as possible, हाँ? बोलो? As soon as possible, हम जो बास रिलीज कर देंगे, जो बास हमारे पास था, जो मैंने रिलीज कर देंगे, वो रिलीज करने के बाद मैं क्या करूंगा, HLDA बोल के एक सिग्नल देंगे। I will be send another signal to HLDA to the microprocessor. I will be send another signal to HLDA to another signal. And you know, ये जो सिग्नल हम देंगे, this is an acknowledgement signal of hold. This is the acknowledgement signal of hold. This is the function of hold signal. Is it clear? It's clear to all? Yes, sir. Very good. Yes, sir. So this is the function of hold and HLDA. Hold, you know, sent by the DMA controller to request the microprocessor to release all the external buses. Hold signal is given by the Rahul to me.
to release all the external buses. After releasing all the buses, I will be given an acknowledgement signal to the Rahul from my side, that is HLDA, that is a hold acknowledgement. So hold signal is given, you know, by the DMA controller to the microprocessor to release all the buses. And after releasing all the buses, I will be given another acknowledgement signal called HLDA. It's clear? Clear yes, to sir. Us? Yes, sir. Today I discuss up to that. I will be discuss again tomorrow or day after tomorrow. Shaunak, are you available? Shaunak or Devbato, are you available? Yes, sir. Yes, sir. Take a screenshot. How many students is present? Okay, sir. I want to see the the student is not given the attendance and after going after leave the classes. I want to see the name. Please send me the name. Yes, then sir. I will be take care of everything. Unko bhi to kuch khana fana khilana padega na. Ye to mushkil hota hai. Kya samajh mein aaya ki nahi? Any doubts, Rahul? Mamta Kumari, tum heavy ho. तुमको तो कुछ पता ही नहीं चलता है. तुम तो कोई मैसेज सिर्फ एक बार मैसेज कर देते हो. हमारा रोल नंबर है. दिन भर तो कोई ना क्वेश्चंस ना कुछ. सब समझ में आ रहा है? यस सर. ममता कुमारी समझ में आ रहा है? अरे यस सर तो कम से कम जोर में बोलो तो पता चलेगा. यस सर मतलब थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा है. यस सर. जोर से बोलो. यस सर. यस सर. आवाज ही नहीं है. राहुल एनी डाउट्स? नो सर. ओके ओके विल बी मेट अगेन एज सून एज पॉसिबल. आई विल बी गिवन टू टुडे ऑल दोस थिंग्स. यू विल बी टेकिंग केयर ऑफ ऑल. यू सी द यू नो वीडियो लिंक. So that you able to understand, you will be repeat once again this class, and whatever the notes I will be provide to you. Devbrata sir, are you taking all those things? So can I end the meeting? Yes sir. Yes sir. Yes sir. Okay sir. Okay sir. Thank you sir. Thank you. Thank you sir. Thank you.